أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الملك الحق المبين والصلاة والسلام على حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما للإمام المنتظر والحجة الثاني أشر أجل اللهم له الفرج أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائمة قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين اولمپکس کلوزنگ سیرومنی کل ہو گئی اختتام کو پہنچے جو اسپیکٹیٹر آئے تھے دیکھنے والے آئے تھے وہ بھی انگلینڈ سے اپنے اپنے وطن کی جانب جا رہے ہیں 200,000 ڈیلی ہیترو اور گیٹ وک ایئرپورٹ کو استعمال کر رہے ہیں 200,000 اور مور دین 10,000 وہ ایتھلیٹ وہ پارٹیسپینٹ وہ بھی اپنے اپنے وطن کی جانب واپس جا رہے ہیں اچھا یہ جو اولمپکس اور اس ٹائپ کے کمپٹیشن ہوتے ہیں ایک مصیبت کر دی ہے انہوں نے ہمارے لیے پہلے تو 4 سال میں ایک کوئی ایسا کمپٹیشن ہوتا تھا مجھے یاد ہے 4 سال پہلے کرکٹ کا ورلڈ کپ تھا یہ کوئی 10 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں اور ٹھیک 40 کا دن تھا اور مجھے مجلس پڑھنا تھی ظہر کی نماز کے بعد جس کے بعد جلوس نکلنا تھا اور بار بار میرے پاس پریشر آ رہا تھا آرگنائزر کا کہ مولانا مجلس آپ بہت شارٹ پڑھیے گا اس لیے کہ ہمیں جلدی سے جلوس نکال کے واپس جا کے انڈیا اور پاکستان کا میچ دیکھنا ہے آخری اوور ہو رہے ہیں اور بڑا زبردست میچ ہو رہا 40 21 رمضان کو میں نیو یارک کے خوئی سینٹر میں تھا 92 مولانا بہت شارٹ مجلس پڑھیے گا پاکستان ورلڈ کپ کے فائنل میں پہنچ چکا ہے انگلینڈ سے مقابلہ ہو رہا ہے اور بہت زبردست مقابلہ ہے آج کی مجلس 21 رمضان امام علی کی شہادت لاسٹ ایئر میں انگلینڈ میں ہیرو میں شہزادی فاطمہ کی شہادت کی مجلسیں پڑھ رہا تھا ایک پریشر مولانا ویمبلڈن چل رہا ہے اور ہمارے یوتھ کو اور نوجوانوں کو وہاں ضرور جانا مجلس جتنی شارٹ ہو سکے آپ پڑھیے پہلے 4 سال میں کوئی ایک ہوتا تھا اب تو ہر سال میں دو موقع کبھی فٹ بال کا ورلڈ کپ ہے کبھی کرکٹ کا ورلڈ کپ ہے کبھی 2020 کا ورلڈ کپ ہے کبھی چیمپئنز ٹرافی ہے کبھی آئی سی سی آئی ٹرافی ہے آئی سی سی ٹرافی ہے کبھی اولمپک اور سارا پریشر پڑتا ہے ہمارے ریلیجیس پروگرامز کے اوپر اولمپک والوں سے کوئی نہیں کہتا ہے کہ اپنی کلوزنگ سیرومنی بہت شارٹ کر دینا ماہ مبارک رمضان ہے لوگ روزے سے اور عبادت سے یعنی اگر خالی یہ بات میں ممبر سے بھی کہوں تو ایک جوک لگتا قرآن کریم نے 1400 سال پہلے یہ پریڈکشن کیا وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انْفَضُّوا إِلَيْهَا جب یہ کھیل تماشا دیکھیں گے تو اے رسول تمہیں بھی یہ چھوڑ کے بھاگ جائیں گے میں تو ایک اسٹوڈنٹ ہوں اگر مجھ سے یہ کہا جاتا ہے کہ مجلس شارٹ کیجئے مجلس آج نہ پڑھیے 21 رمضان چھوڑ دیجئے 40 چھوڑ دیجئے تو آئی ایم ناٹ سرپرائز جب قرآن کہہ رہا ہے وہ ترکو کا قائمہ اے رسول تمہیں یہ نماز میں چھوڑ کے چلے گئے نماز اسٹارٹ تو کی تھی رسول اللہ کے ساتھ اللہ اکبر اور اب جو رسول نے پلٹ کے دیکھا تو آدھے سے زیادہ 90% کراؤڈ مسجد سے نکل کے شہر مدینہ کے باہر مسجد قمامہ کے سامنے جو پلے گراؤنڈ کا وہاں پہنچا ہوا ہے اس جگہ کا نام ہے مناخا ابھی میرا انٹروڈکشن کیا جا رہا تھا اور مجھے وہی پرابلم ہوا جو آپ کے یوتھ کو میری مجلس میں ہوتا کہ گجراتی میں انٹروڈکشن ہو رہا تھا میں کچھ سمجھ رہا تھا کچھ نہیں سمجھ رہا تھا تو شاید کچھ حج کی بات بھی کی گئی مناخا یہ رسول اللہ کے زمانے کا پلے گراؤنڈ تھا جیسے انگلینڈ میں لارڈز
का क्रिकेट ग्राउंड या स्टैटफोर्ड में जो ओलंपिक का इस वक्त स्टेडियम बना, ये बाबू सलाम मस्जिद अली और मस्जिद गमामा के सामने। लेकिन रसूलुल्लाह के जमाने में जो वाकया पेश आया जिसको कुरान ने कोट किया है, अब ये कोई हिस्ट्री नहीं है कि आप कहें कि हो सकता है कि वीक हो, यह कुरान है तारकू का कायमा पास्ट टेंस के हो चुका है ये वाकया। और फिर इमाम की हदीस है कि जो रसूल के साथ हमारे जद के साथ पेश आया वही हमारे बेटे आखिर इमाम के साथ पेश आएगा, जहूर इमाम के बाद भी पब्लिक कहेगी। माला जरा एक में खेल जाइए, ये 2020 का वर्ल्ड कप खत्म हो जाए, ये ओलंपिक का फाइनल हो जाए, फिर हम आपके पास आएंगे तो बड़े शौक से आएंगे। लेकिन ये मेरा आज का टॉपिक नहीं है, ये शायद कल की मजलिस में ये बात आए। आज ये कहना है कि ओलंपिक खत्म हुआ, जो ओलंपिक में कोई मेडल जीत के गए कितने एक्साइटेड है, कैसे पागल नजर आ रहे थे। और जो मुझे यकीन है कि आप में से 90% अगर क्लोजिंग सेरेमनी देखना भी चाहिए होगी तो फौरन बंद करके उठ गए होंगे। स्पोर्ट्स बड़ी हेल्दी चीज है और उसे भी किस तरह से गुनाहों का सेंटर बना दिया गया कि क्लोजिंग सेरेमनी स्पोर्ट्स से रिलेटेड है और पूरा म्यूजिक और कैट वॉक और फैशन मॉडल उसमें छाए हुए। लेकिन जैसा कि मैंने कहा यह आज का टॉपिक नहीं है, तो प्रिटी श्योर कि माहे मुबारक रमजान ओलंपिक तो आप देख सकते हैं लेकिन म्यूजिकल शो देखने के लिए तो ये रातें नहीं, आपने यकीनन उसको बंद कर दिया होगा। लेकिन जो बात मुझे कहना है कि पूरे 27 जुलाई से 12 अगस्त के दरमियान जिस जिस कंपटीशन में जिसे कोई मेडल मिला है वो कितना खुश और एक्साइटेड था, और खासतौर पर गोल्ड मेडल जिसे मिल गया उसकी तो हालत ही अजीब थी, कुछ रो रहे थे, कुछ हंस रहे थे, कुछ गले मिल रहे थे, कुछ पागलों की तरह उछल रहे थे। उनकी समझ में नहीं आ रहा था कि अपनी खुशी को कैसे जाहिर करें। और ये खाली 2 वीक के लंदन के ओलंपिक की बात नहीं है, जो एक मेडल लेके गया सारी जिंदगी वो याद रखेगा उस चीज को, उसके घर के अंदर कहीं ना कहीं ये डिस्प्ले में रखा होगा, उसके मरने के बाद उसके घर वाले कहेंगे या हमारे बाबा ने, लेडीज की भी 40% रिप्रेजेंटेशन थी इस दफा, हमारी मामा ने इस ओलंपिक में हिस्सा लिया था, देखिए ये मेडल जीत के आई है, ये मेडल जीत के आए। अभी हाल ही में मैं किसी न्यूज़पेपर में पढ़ रहा था, जो चीजें से आदमी को इंटरेस्ट ना हो वो आदमी पढ़ता भी है तो याद नहीं रहता। आप में से भी कितने लोग बाहर जाते होंगे मजलिस के बाद तो याद ही नहीं रहा होगा मौलाना ने क्या पढ़ा, जब इंटरेस्ट नहीं होता। लेकिन कुछ ऐसी मैंने न्यूज देखी थी कि पहले किसी ओलंपिक्स में, शायद 2004 के एथेंस ओलंपिक, किसी एथलीट ने इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी से रिक्वेस्ट किया है कि उसके मेडल को चेंज किया जाए। वो हर वक्त पहने रहता था, हत्ता वो टॉयलेट में भी ये मेडल पहन के जाता था, वहां गिर के मेडल टूट गया, उसे एक नया मेडल चाहिए। तो हकीकत यह है कि जिसे एक मेडल मिल जाए उसकी ख्वाहिश, उसकी खुशी इसमें होती है कि हर वक्त वो उसके गले में रहे, हर एक को दिखाता रहे। ये तो है ओलंपिक में हिस्सा लेने वालों के मेडल। मोमिन का गोल्ड मेडल क्या, कयामत के दिन जब मोमिन अव्वलीन और आखिरीन के मजमे के सामने पहुंचेगा तो वो कौन से अपने गोल्ड मेडल को पेश करके खुश होगा। मोमिन के लिए भी ये गोल्ड मेडल और इतना अहम है कि जितने ये ओलंपिक के खिलाड़ी आपको एक्साइटेड नजर आ रहे हैं, देखा होगा ना आपने बार बार कि हरेक अपने मेडल को किस कर रहा है, बोसा दे रहा है किस कर रहा है, उससे ज्यादा मोमिन अपने गोल्ड मेडल के ऊपर खुश होगा। और मोमिन का वो गोल्ड मेडल क्या, ये वही गोल्ड मेडल है जो दुआए इफ्तिदा के जुमले में भी आया और दुआए मकारिमुल अखलाक में भी इसका जिक्र किया गया। जितनी दुआएं रमजान में आपको बताई गई है उनमें दुआए मकारिमुल अखलाक सबसे इंपॉर्टेंट। रीजन, दुआए मकारिमुल अखलाक में हमें वो दुआएं टीच की गई
जो बहुत इंपॉर्टेंट है लेकिन हम कभी नहीं मांगे। जब भी हमसे कहा जाए कि आज शब कदर है, लेने तो कदर है, दुआ की रात है, दुआ मांगी, आप क्या दुआ मांगेंगे? सेहत की, औलाद की, बिजनेस की, पैसे की, चले हज की, तिलावत कुरान की, ये दुआ कोई नहीं मांगेगा कि ऐ खुदा मेरे दिल में बहुत जेलेसी है, ये जेलेसी किसी तरह निकाल। बीमारी के लिए दुआ मांगेगा जो फिजिकल बीमारी है कि मैं हार्ट का पेशेंट हूं मुझे सेहत मिल जाए, मैं डायबिटिक हूं मुझे सेहत मिल जाए, मेरा बेटा खुदा ना करे खुदा ना करे खुदा ना करे एड्स का मरीज है उसे सेहत मिल जाए, ये दुआ कोई नहीं मांगेगा कि मेरी जो स्पिरिचुअल बीमारियां हैं मुझे तकब्बुर बहुत है, ऐ खुदा मेरे एरोगेंस या तकब्बुर को निकाल दे, मुझमें जेलेसी बहुत है, खुदा मेरी जेलेसी को निकाल दे, मैं लोगों की गीबत बहुत करता हूं, है खुदा मुझे गीबत से बचा ले, ये दुआ कोई नहीं मांगता। दुआए मकारिमुल अखलाक इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट कि वो दुआएं हमें सिखाई गई, बाकी जो दूसरी दुआएं अगर इस्लाम ना भी बताता हमको तो हम खुद से मांगते, वो हमारे रोजाना के फिजिकल प्रॉब्लम। दुआए मकारिमुल अखलाक वो दुआएं हमको टीच की गई जो ज्यादा अहम है, मगर कोई उस जानिब अटेंशन भी किसी की नहीं जाती है। तो खैर ये दुआए मकारिमुल अखलाक में भी ये जुमला मिन कौलिल हक व इन अज़्ज़ा, ये मोमिन का गोल्ड मेडल, जिसको इन शॉर्ट पहले अपने लफ्जों में बयान करो और फिर रमजान के मैसेज, अब ये रमजान का फिनिशिंग, आखिरी आखिरी दो तीन बहुत अहम मैसेज देना। मोमिन का गोल्ड मेडल यह है कि जब वो अल्लाह के रास्ते पे अमल करेगा, दीन हक पर प्रैक्टिस करेगा और अमर बिल मारूफ करेगा तो आम पब्लिक उसको कंडेम करेगी नहीं, मोमिनीन उसको बुरा कहेंगे नहीं, फैमिली मेंबर्स उसके अगेंस्ट हो जाएंगे। आजकल दीन में अमल करने में सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही कि अबू जहल नहीं आता हमारा रास्ता रोकने के लिए, अबू लहब नहीं आता, आज रसूल और इमाम के मानने वाले वो हमारा रास्ता रोकते हैं, हम दीन पे अमल करते हैं उनको तकलीफ होती, हर तरह से टोंटिंग होती, एक औरत हिजाब कर रही है लेकिन हर जगह, खाली इमामबाड़े में नहीं शादी में भी, खुद मोमिनों औरतें उसका मजाक उड़ाएंगे और उसको टोंटिंग करेंगे। एक मोमिन एक मिलियन के सौदे को छोड़ देता है क्योंकि उसमें हराम आ गया, उसकी अपनी कम्युनिटी के 12 इमामी शिया, कोई उसको बेवकूफ कहेगा, कोई उसे अहमक कहेगा, कोई उसे फुलिश कहेगा। अब ये जो मोमिन को लोगों से ताने टोल्टिंग और बातें सुनने को मिलती है, ये मोमिन का गोल्ड मेडल। मैदान ओहद में जब आप जाते हैं, आजकल मालूम नहीं क्यों सऊदी हुकूमत ओहद की ज्यारतों में बड़ी स्ट्रिक्ट हो गई, ज्यारत नहीं पढ़ने देते हैं। लास्ट 2 ईयर्स में सबसे ज्यादा जो मैंने गिरफ्तारियां देखी है वो ओहद के मैदान। अच्छा पूरे सफर हज में ओहद की ज्यारत ओनली ज्यारत है जिसमें लफ्ज लानत आया, वरना रसूल खुदा की ज्यारत, शहजादी फातिमा की जियारत, बकी के इमामों की जियारत तो बड़ी स्ट्रिक्ट हो गई है क्योंकि उनको यह पता चल गया। मैदान ओहद, ओहद क्या था? रिवेंज था बदर का। बदर कब हुआ? 2 हिजरी। ओहद कब हुआ? 1 साल के बाद काफिर वापस आए। ये जुमला जो मैं कल कह रहा था कि शैतान रमजान में कैद है, वो रिवेंज लेगा आपसे रमजान के बाद। रमजान 2 हिजरा को बदर में काफिरों को शिकस्त हुई। अगले साल 3rd हिजरा के शव्वाल के महीने में, ईद के महीने में काफिरों ने अटैक किया, मुसलमानों का हैवी लॉस हुआ, 70 मुसलमान शहीद हुए। रसूलुल्लाह के जमाने में किसी भी जंग में एक साथ 70 कैजुअल्टीज नहीं हुई हैं, 80 जिहाद हुए हैं कसीरा, मगर किसी जिहाद में इतनी कैजुअल्टीज नहीं हुई जितनी एक ओहद में हुई। अब आप जब हज पर जाएंगे तब भी, उमरे पे जाएंगे तब भी, ओहद की जियारत तो आप जरूर करेंगे,
एक हदीस ऑल दो बहुत वीक है मगर दुआ और जियारत में वीक हदीस एक्सेप्टेड कि रसूलुल्लाह ने कहा कि अगर कोई मेरी कब्र की जियारत करे और मेरे चचा हमजा की जियारत ना करे वो मुझ पर जुल्म कर रहा। तो हज और उमरे में जाने वाला बीमार भी हो तब भी मैदान ओहद की जियारत जरूर करता है। वहां 70 शोहदाए ओहद की कब्रें, 67 को रसूल खुदा ने एक कब्र में दफन किया था गंजे शहीदा, जैसे करबला में आपको इमाम हुसैन की जरी के पाइती गंजे शहीदा नजर आता है उसी तरह उससे पहले रसूलुल्लाह ने मैदान ओहद में हर इंडिविजुअल के लिए अलग कब्र नहीं बनाई। 70 में से 67 के लिए एक ही कब्र बनाई जो आज भी आपको नजर आती है गंजे शहीदा। और तीन ऐसे थे जिन्हें पैगंबर ने अलग से दफन किया और तीनों को अलग अलग अलबत्ता इस तरह दफन किया कि एक को दफन किया उसके पैरों में दूसरे को दफन किया उसके पैर में तीसरे को। तो ये तकरीबन 6 मीटर 18 फीट की कब्र बन गई और पब्लिक में मशहूर हो गया जनाब हमजा की हाइट बहुत ज्यादा थी 18 फीट या 6 मीटर की उनकी कब्र। बल्कि लोग तो कहते हैं कि हम कुरान की कसम उठाते हैं कि हमने अपनी आंख से देखी वो कब्र। भाई वो एक नहीं तीन अलग अलग कब्रें। अब वो कुरान उठाने वाला कह रहा है कि मैंने एक 18 फीट की और 6 मीटर की कब्र देखी। वो तीन कब्रें, सबसे आगे हजरत हमजा, जहां उनके पैर हैं वहां पे अब्दुल्ला जहश, जहां पे उनके पैर हैं वहां मौसा इब्ने उमैर। मेरा एक सवाल, पैगंबर ने इन तीन को 67 से अलग क्यों दफन किया? जब सबको एक कब्र में दफन किया जा रहा तो वी आई पी ट्रीटमेंट इन तीन को क्यों मिला? एक तो समझ में आ जाता है रसूल खुदा के अंकल जनाब हमजा हिंदा ने जिनके कान को और नाक को काट कर नेकलेस बना के अपने गले में पहना था और उनका सीना काट कर उनका लीवर या कलेजा खाने की कोशिश की थी, गलती वो फेल हो गई। लेकिन रिवायत में है कि गैर मासूमों वो सैयदुश्शोहदा, तमाम इंसानों में तो आका हुसैन सैयदुश्शोहदा है लेकिन अमन नॉन मासूमी। जनाब हमजा का स्टेटस इतना हाई है कि उनकी अलग से कब्र समझ में आ जाती। बाकी दो कब्रें क्यों, वाय? तो दोनों का बहुत ही इंटरेस्टिंग वाकया है। मौसा इब्ने उमैर, पता नहीं क्यों मेरा दिल कह रहा है कि 50% मजमा उनको नहीं जानता, जबकि वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर इन प्रोफेट्स लाइफ टाइम मौसा इब्ने उमैर। कभी अलग से उनका वाकया सुनिएगा। तीसरे अब्दुल्लाह जहश, और तो ये रसूल खुदा के फर्स्ट कजिन तो है, रसूलुल्लाह की फूफी के बेटे, मगर इसलिए इनको अलग दफन नहीं किया, इनकी एक दुआ थी जो रसूलुल्लाह को इतनी पसंद आई कि रसूल ने कहा कि ये 67 शहीदों से अलग एक वीआईपी स्टेटस के हकदार, वे डिजर्व करते हैं। वो दुआ क्या थी? जब ओहद की लड़ाई के लिए मुसलमान जा रहे थे तो मस्जिद नबवी में अब्दुल्लाह जहश अपने एक दोस्त के साथ बैठे थे, दोनों गए, दोनों मारे गए इसी ओहद में। इनके दोस्त ने दुआ की कि ऐ खुदा मैं तेरे रास्ते ऐसा जिहाद करना चाहता हूं कि सारे काफिरों को मार के भगा दूं, कामयाब आऊं। ये गोल्ड मेडल होता है ना, अब्दुल्ला जहाज ने दूसरी दुआ की, कहा आए खुदा मुझे पता कि दीन इस्लाम का प्रोटेक्टर तू है, मेरे पास इतनी ताकत नहीं है कि मैं इस्लाम की इबादत करूं, तू अपने दीन को बचाएगा। मैं तो ये चाहता हूं तेरे दीन को सर्विस देते हुए मैं मारा भी जाऊं, जो आप पहली रमजान से दुआ कर रहे वह कत्ल फी सबीलिक, मारा भी जाऊं और इस तरह मारा जाऊं कि सबसे बुरी डेड बॉडी मेरी हो, 70 से ज्यादा मेरे बदन के पीसेस हो जाए, जितना ज्यादा मैं तेरे रास्ते में सेक्रीफाइस करूं मुझे पता है कि उतना ज्यादा तू मुझे रिवार्ड देगा।
तो जितना मेरी बॉडी के पीसीस हो जाए मोर देन 70, और अल्लाह ने यह दुआ कबूल की। जब ओहद की जंग खत्म हुई तो जनाब हमजा की डेड बॉडी तो ठीक थी, वो तो हिंदा ने आफ्टर वॉर अटैक किया, अब्दुल्ला जाश ड्यूरिंग वॉर, 70 इनकी बॉडी के पीसीस हो गए थे इस्लाम की हिफाजत करते हुए। पैगंबर ने कहा इसने बेस्ट दुआ मांगी, अल्लाह के रास्ते में जितना ज्यादा सेक्रीफाइस करो उतना तुम्हारा स्टेटस अल्लाह के यहां हाई होता। आप हिजाब करें और कोई आपको बुरा कहे या आपका गोल्ड मेडल, आप बिजनेस में हलाल और हराम का ख्याल करें और लोग आपको बेवकूफ कहें या आपका गोल्ड मेडल, दुनिया बैठ के ओलंपिक देख रही है और आप नमाज शब पढ़ रहे हो और लोग मजाक उड़ाएं, यह आपका गोल्ड मेडल। बल्कि अभी अभी मेरे इंट्रोडक्शन में ही आ गया कि मैं फर्स्ट टाइम दारुसलाम 1984 में आया था और शायद लास्ट टाइम 2012 में आया हूं। 1984 में जब मैं आया था तो यही इमामबाड़ा था, वही मस्जिद थी, लेकिन काफी पुरानी लग रही थी, क्या कहते हैं गुजराती में जूना, खैर जूनी। जब मैं 1984 में यहां आया था तो मगरिब की नमाज में ईरान के इस्लामी जमहूरिया ईरान के सफी जो खुद एक फुल फ्लेज आलिम थे, आगा लवासानी नमाज पढ़ाते थे। बहुत पुराने लोगों को याद होगा, मुझे तो याद है कि 84 जब मैं नमाज जमात के लिए आता था तो आगा लवासानी के पीछे मैंने कई नमाजें पढ़ी थी, और अगर कि वो उर्दू नहीं जानते थे लेकिन जैसा हमारे बुजुर्ग उलमा का तरीका है इंकरेजमेंट के लिए वहां के बैठ गए थे, और उन्होंने अपने दादा या नाना का एक वाकया सुनाया था। अब ये लवासानी फैमिली इराक और ईरान की बड़ी फेमस फैमिली और कई जनरेशन से इसमें उलमा गुजर रहे, बल्कि इसी जमाने में उनके कजिन अहमद लवासानी मदीना मुनव्वरा में थे और आगा खोई के वकील थे। और जैसा अभी आपने सुना कि मैं हज पे भी जा रहा था तो उनके नाम से मैंने पूछा था कि मदीने में जो आगा अहमद लवासानी आगा खोई के वकील हैं, हम लोग हर साल हज में मिलते हैं, उनसे आपका रिलेशन और फिर रिलेशन और फिर बाप की बात और दादा की बात। उन्होंने एक शॉर्ट स्टोरी सुनाई, दारुसलाम की स्टोरी है तो आपने तो कई बार सुनी होगी, लेकिन जो तो मेरे टॉपिक से इस वक्त ये मैच कर रही, वो अपने नाना या दादा की बात बता रहे और बहुत ही मशहूर करबला के बहुत ही मुकद्दस पुआयस मर्जे तो नहीं, हुज्जतुल इस्लाम लेवल के बहुत ही मशहूर आले, वो बता रहे थे कि मेरे दादा, और ये नाम हर पढ़ा लिखा आदमी इनके दादा को जानता, उनका अपने एक दोस्त से एक एग्रीमेंट हो गया, और 100 साल पहले ऐसी बहुत स्टोरीज हमारे पास, जैसा कि मैंने आपसे एक मजलिस में कहा था कि रसूलुल्लाह से पहले ऐसी बहुत स्टोरीज हैं जो मासूम ने बताई कि शैतान लोगों से इस तरह से मुलाकात करता है कि मालूम हो जाता है शैतान, उससे एग्रीमेंट होते हैं। उसी तरह से आज से 100-150 साल पहले तक बहुत ऐसी स्टोरीज है। वो क्या, कौन सी स्टोरी, कि दो मोमिन गदीर के दिन एक दूसरे के भाई बनते हैं और फिर एग्रीमेंट करते हैं कि हम में से जो पहले मर जाएगा वो जिंदा दोस्त को आके बताएगा कि मरने के वक्त और मरने के बाद क्या होता। अच्छा, अब जो आदमी मर जाए वो फ्रीडम तो नहीं रखता कि वो आ जाए, वो तो अल्लाह की परमिशन से आएगा। तो बहुत ऐसे वाकयात हैं। उन्होंने कहा मेरे दादा अपने दोस्त, ये भी मुश्ताहिद वो भी मुश्ताहिद, ये भी बड़े पुआइस वो भी बहुत पुआइस, ये भी करबला में नमाज पढ़ाने वाले वो भी करबला में नमाज पढ़ाने वाले, एग्रीमेंट हो गए गदीर के दिन एक दूसरे को भाई बनाते हैं बाकायदा एक सीगा पढ़ के, और ये बात भी करते हैं। जमाना गुजर गया 40 साल 50 साल, फिर मेरे दादा का इंतकाल हो गया, गुजर गए, मौत तो हर एक को आना। मरने के बाद वो अपने दोस्त के सपने में आ गए। मैंने कहा कि अपनी मर्जी से नहीं आ सकते, मरने वाले को अल्लाह से परमिशन लेना होती, जैसे अल्लाह हर मरने वाले को एक ऑर्डर देता
कि एवरी शबे जुमा अपने घरों में जाओ और अपने घर वालों से कोई नेकी लेके आ जाओ ताकि तुम्हारे अजाब को कम किया जाए। एवरी शबे जुमा अल्लाह के ऑर्डर से हमारे घर वाले जो गुजर गए हैं वो हमारे घर आते हैं। हम टीवी देख रहे होते हैं, हम ओलंपिक देख रहे होते हैं, हमको ये लगा होता है कि 100 मीटर में कौन आगे बढ़ेगा ताकि फास्टेस्ट मैन ऑन द प्लेनेट कहलाए। हमें पता ही नहीं हमारा बाप पूरी रात रोके गया, हमारी मां पूरी रात रोके गई। खैर, तो अल्लाह की परमिशन से ये आगे दोस्त जो जिंदा दोस्त है खुद एक मुस्तहिद, खुद एक बड़े आलिम, खुद बड़े पाहिस, बल्कि 150 ईयर्स बैक जाइए तो पाइस बनना इतना मुश्किल भी नहीं था, गुनाह बहुत कम होते थे। ये तो आज की टेक्नोलॉजी ने गुनाह को इतना ज्यादा फैला दिया। 100 साल पहले अगर कोई गाना सुनना चाहे सुन नहीं सकता, कहां मिलेगा गाना उसे। आज आप नहीं सुनना चाहते हैं गाना, खुद ब खुद आपके कान में आता। कोई कहेगा मौलाना कौन है जो गाना नहीं सुनना चाहता, मैं कहता हूं जो खाना काबा का तवाफ कर रहा है और पर्दा पकड़ के रो रहा है उस वक्त उसको गाना नहीं सुनना। बराबर के मोमिन का मोबाइल बोलेगा, बल्कि हो सकता है उसका अपना मोबाइल बोले। है तो 150 साल पहले पाइस बनना आसान भी था, और ये तो सिंसियर पाइस थे। आगा लवासानी, इस खानदान में जितने गुजरे सब लवासानी, उन्होंने अपने दोस्त से कहा कि देखो मैं अपना कमिटमेंट पूरा करने आ गया हूं। दोस्त ने पूछा कि असल बात बताओ मरने के बाद क्या हुआ। कहा अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही आराम से, वो सारी नेमतें जो आप दुआ इफ्तिताह के बाद वाली दुआ में सुनते पढ़ते देखते हैं और अल्लाह से मांगते हैं वो सब मुझे मिली। जितना मैंने नहीं सोचा था वो भी अल्लाह ने दिया। बड़ा हाई स्टेटस, बहुत आराम से, बहुत मजे से। दोस्त ने कहा कि वहां जाने के बाद कुछ कमी लग रही है कि काश मैं कोई नेकी और कर लेता तो और मुझे सवाब मिल जाता। कहा कि हां, एक चीज का मुझे बाहर बहुत ज्यादा रियलाइज हो रहा कि जब तक मैं दुनिया में जिंदा था, जब मैं अमरे बिल मारूफ करता था, जब मैं प्रीचिंग करता था, जब मैं तबलीग करता था, लोग अमल करें ना करें लेकिन मेरी रिस्पेक्ट करते थे। यह भी इस्लाम में एक बहुत अहम मैसेज है, और वो यह है कि बुजुर्ग की इज्जत और एहतराम। कितनी रिवायतों में यह बताया गया कि तुम्हारी कौम के जो सीनियर्स हैं, तुम्हारी कौम के जो बड़े हैं, तुम्हारी कौम के जो एजेंट हैं, इनका वही स्टेटस है जो किसी नबी का स्टेटस अपनी कौम में होता। मस्जिद नबवी या मदीने की 60 साल का एक बूढ़ा नमाज पढ़ रहा, स्टिक लेके आया, नमाज खत्म करके स्टिक उठाना चाहता है, 7वें इमाम दौड़ के गए और एक मरतबा उसकी स्टिक उसको दी। लोगों ने कहा मौला आप इमाम है। कहा कि अल्लाह ने हर मोमिन और मोमिना पे वाजिब किया कि कौम में जो सफेद दाढ़ी वाले मर्द हैं, जो बुजुर्ग खवातीन है, उनका एहतराम और उनकी इज्जत करें। वो इस्लाम में तुमसे पहले से है। ये आजकल की जो वेस्टर्न सिविलाइजेशन और कल्चर है ना, हमारे यूथ को बदतमीज बना दिया, रूढ़ बना दिया, और समझते हैं कि स्टेप फॉरवर्ड होना बहुत अच्छी बात। बहरहाल ये एक अलग टॉपिक है, लेकिन चूंकि मैं देख रहा हूं एक ऐसा कल्चर हमारे ऊपर आ रहा जिसमें बाप और मां का एहतराम भी मुश्किल है, और इस्लाम कहता है हर सफेद दाढ़ी वाले का एहतराम करो। खैर, तो अब आगा लवासानी जो इंतकाल कर गए, गुजर गए, फरमाते हैं कि मैं जब किसी को कोई नसीहत की बात करता था वो अमल करे कि ना करे मेरी रिस्पेक्ट में खामोश रहता था। यहां आने के बाद मुझे रियलाइज हुआ कि काश कभी ऐसा होता कि मैं किसी को दीन की कोई बात बताता और वो मुझ पर गुस्सा करता, वो मुझसे रूढ़ हो जाता, वो मुझे गाली देता, वो मेरे चेहरे में थूक देता। आपको मालूम है ना कि अरब के कल्चर के चेहरे पे थूकना एक बहुत कॉमन बात है जब किसी की इंसल्ट करना चाहे, बहुत ज्यादा आम बात है। आपने इराक में देखा होगा, आपने सऊदी अरब में देखा होगा। खैर, ख्वाब देखने वाले जिंदा आलू हैरान हो गए। कहा ये तो आप बिल्कुल कॉमन सेंस के खिलाफ बात कर रहे हैं। हर आदमी इसी डर की वजह से तो तबलीग नहीं करता। दिल चाहता है हर एक का तबलीग करे, डर जाता है कि अगर मैं कुछ बोला ये पैसे वाला दो गाली मुझे सुना दे, ये बड़ा कौम का बड़ा आदमी ये सबके सामने मेरी तौहीन कर देगा।
बड़े तो बड़े छोटे भी, हम इसी डर की वजह से तबलीग नहीं करते कि हमारी इंसल्ट ना हो जाए। और अगर लवासानी कह रहे काश कभी मेरी इंसल्ट होती, ख्वाब देखने वाले ने कहा वाह, कहा इसलिए कि मैंने कब्र में आके देखा कि अल्लाह के यहां सबको रिवार्ड बराबर नहीं मिलता। जिसने अल्लाह के लिए जितना सेक्रीफाइस दिया उसके हिसाब से रिवार्ड मिलेगा, जिसने अपना माल दिया उसको एक रिवार्ड मिलेगा, जिसने अपना टाइम दिया है, टाइम भी एक बहुत बड़ी आजकल दौलत है, उसको उसका रिवार्ड मिलेगा, जिसने अपनी जान दी है उसको ज्यादा बड़ा रिवार्ड मिलेगा, जिसने अपनी औलाद दी है अल्लाह के रास्ते में कुर्बान उसे और बड़ा रिवार्ड मिलेगा, और जिसने अपनी इज्जत अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर दी। लोग बुरा कहते बुरा कहते, टोंटिंग की जाती है टोंटिंग की जाती, उसका रिवार्ड सबसे बड़ा है। शायद यही रीजन है कि आका सज्जाद ने कहा कि करबला से बड़ा इम्तिहान मैंने शाम में दिया था, करबला में जान दी है, शाम में इज्जत और एहतराम, इमाम वक्त, और किस तरह से जलील बना के ले जाया जा रहा। मगर ये मैसेज आपके लिए कि जिस कम्युनिटी में आप बैठे आपको गोल्ड मेडल ये, हां ऐसा नहीं है कि आप खुद ब खुद ऐसी बात करें कि लोग गुस्से में आ जाए, लेकिन दीन हक की बात, इस्लाम की बात, वाजिबात की बात, टोंटी करे तो करे, मजाक उड़ाए तो मजाक उड़ाए। आपको दीन पे अमल करना, और यही पे रुक के एक बात करूं, माहे रमजान फिनिशिंग स्टेजेस पर, रमजान का एक मैसेज ये भी, आदमी को इतनी स्पिरिचुअल ताकत देना, दो वाकया सुन लीजिए, एक इंडिविजुअल और एक कौम का वाकया। शिया तारीख के पांच बड़े मुश्तहिद ऐसे जो मर्जे लेवल के थे और उन्हें शहीद किया गया। वैसे तो पूरी शिया तारीख में शहादतें, लेकिन पांच बड़े ऐसे आलिम हैं जो मर्जे लेवल के थे। पहले का नाम है शहीद अव्वल, दूसरे का नाम है शहीद सानी। ये दोनों लबनान के, साउदर्न लबनान के थे कि जहां पे आजकल हिजबुल्लाह का मूवमेंट, बहुत बड़े आलिम मर्जे। दोनों की शहादत पे शहजादी फातिमा ने मातम किया, वाकयात पढ़ने का टाइम नहीं। तीसरे शहीद सालिस जिनका रौजा आगरा में है, काजी नूरुल्लाह इशोस्तरी। चौथे ईरान के वालिम जिन्हें उनकी सगी भतीजी ने शहीद कराया, मुल्ला मोहम्मद तकी, इनका नाम बहुत कम लोग जानते हैं। जो रिवायतों में है कि आखिरी जमाने में शियों को मिसगाइड किया जाएगा इमाम जमाना के नाम पर, झूठे इमाम बनाए जाएंगे। तो एक मजहब ईरान में बनाया था, बाबी और बहाई मजहब, भाई जिसका पहला क्लेम यह था कि मैं इमाम जमाना हूं, मुल्ला मोहम्मद तकी की भतीजी कैरतुल ऐन ताहिरा, वो उसके चक्कर में आ गई, और जब देखा कि मेरा चचा इस मजहब के खिलाफ फतवा दे रहा, अपने चचा को इस मलऊना ने शहीद करवाया। हमारे सामने अपने उलमा के कैरेक्टर भी नहीं आता है तो हमको मालूम भी नहीं कि कितने पॉइस, ये मस्जिद में नमाज पढ़ा रहे थे, अटैक किया इनके ऊपर। आज से 16 साल पहले कराची की महफिल मुर्तजा में यही रात थी, कराची में एक महफिल है महफिल मुर्तजा, जहां पे दुश्मनान अहले बैत ने अटैक किया फजर की नमाज के बाद, और हमारे कितने सारे मोमिनीन शहीद हो गए, लेकिन वो अटैक इमामबाड़े में हुआ, मुल्ला तकी मस्जिद में नमाज पढ़ा रहे थे, अटैक हुआ, जख्मी होके गिरे, मगर जल्दी से अपने जिस्म को बांध के बाहर की तरफ दौड़े। लोगों ने कहा क्यों, कहा इसलिए कि खून बह रहा है और मस्जिद को नजिस करना हराम, मर रहे हैं लेकिन उस वक्त भी यह ख्याल है कि फिकही मसाला और शरीयत का मसाला कितना अहम। ये शहीद राबे, हमारे उलमा और मराजे के कैरेक्टर को पढ़िए। मसलन एक बहुत बड़े हमारे मर्जी अभी के जिनका 86 में इंतकाल हुआ, ये आगा खोई के और इमाम खुमैनी के क्लास फैलो थे, आगा खून सारी, इनका एक फतवा था कि जिस मुश्तहिद की तकलीद करो उसे जिंदा होना चाहिए। ये सबका फतवा है, एनी मोर और लेस। और इनका फतवा था कि उसे होश में होना चाहिए। एक तो था पागल, पागल मर्जे की तकलीद नहीं, बेहोश की भी नहीं। जब इनकी सर्जरी हुई थी तो डॉक्टर ने कहा कि सर्जरी खतरनाक, आपको बेहोश करना पड़ेगा, मना कर दिया, कहा कि इसी हालत के अंदर
मेरी सर्जरी करो इसलिए कि अगर मैं बेहोश हो गया तो इस दौरान मेरे मुकल्लिद जो अमल कर रहे हैं बेचारों के अमल मेरी वजह से गलत हो जाएंगे। ये कभी शायद आखिरी किसी मजलिस में दो, अब तो दो ही रह गए, ये चांस नहीं। ये चौथे, अब पांचवें अजीम मर्जे जो शहीद हुए, शहीद बाकर सदर, बहुत बड़ा नाम है लेकिन 80s में इनकी शहादत हुई, आज के युग तो इनको जानते भी नहीं। इनका एक छोटा सा वाकया, ये यतीम हो गए थे जब 4 या 5 साल के थे। ये फैमिली गाजमैन में रहती थी, रमजान का मैसेज आपको दे रहा हूं, गाजमैन में रहते थे, सदर फैमिली भी लवासानी फैमिली की तरह और हकीम फैमिली की तरह हमारे हौजे की बड़ी मशहूर फैमिली। ये 8-9 साल के हुए तो इन्होंने काजमैन के हौजे में देखा कि रोजाना अमामा अबा पहन के स्टूडेंट जाते हैं, जोहर की नमाज के वक्त वापस आते हैं, उनको बहुत अच्छा लगा। अपनी बेवा मां से जाके कहा कि मैं भी आलिम दीन बनना चाहता हूं, 9 साल की एज। मां बड़ी समझदार थी, ऐसी ही माएं होती हैं जिनके बेटे मुश्तहिद बनते हैं। उसने यस भी नहीं कहा, वो इतनी इमोशनल भी नहीं हुई कि हां हां जाओ बेटा आलिम बनो, नहीं। और ऐसी आजकल की तरह एंटी दीन मां भी नहीं थी कि मना किया, कहा बेटा आलिम की 2 किस्में होती हैं। एक वो आलिम है जो लिबास तो पहन लेता है उलमा का, कुछ नॉलेज भी ले लेता, लेकिन इतना डरता है अपने कौम से कि हक बात भी नहीं कह पाता, ऐसे आलिम बनने का फायदा नहीं। आलिम बनो तो ऐसे कि अल्लाह और रसूल की बात पे जान भी चली जाए तो परवाह ना करो, ऐसे आलिम बनने को तैयार हो तो मैं तुम्हें खुद जाके एडमिशन दिलवाऊं। बताओ बेटा तुम्हें क्या कहना। 9 साल में ही शहीद बाकर सद इतने ब्रिलियंट थे, कहा कि अम्मा मैं आपको 1 महीने के बाद जवाब दूंगा। और मां ने देखा 10-12 दिन के बाद के रोज बरोज मेरा बेटा वीक होता जा रहा। 1 महीने के बाद आया और कहा कि अम्मा मैं दूसरे कैटेगरी का आलिम बनना चाहता हूं। मां ने कहा ये बेटा 1 महीना तुमने कहां गुजारा। कहा कि जब आपने ये कहा था कि सही आलिम को बड़े प्रॉब्लम फेस करना होते हैं तो मैंने उस दिन से रोजा रखना शुरू कर दिया। 9 साल का बच्चा पूरा महीना रोजा रखा, अपने आप को टेस्ट किया कि भाई पहला एग्जाम मेरा ये होगा, पहला टेस्ट के कौन मुझे फाके कराई। जरा सी बात पे लोग नाराज होते हैं ना, आलिम तक से कहते हैं तुमको निकाल दिया गया, मिंबरों पर बहन हो जाता है सही आलिम। कहा कि मैंने सोचा कि जब मैं हक बात करूंगा तो प्रॉब्लम कहां से शुरू होगा, लोग मुझे खाने और पीने की चीज बंद कर देंगे, मैंने खुद अपने आप को टेस्ट किया मुझ में कितनी ताकत। 1 महीने में वाकई करके आया, मैं ये इम्तिहान दे सकता हूं मुझे ऐसा आलिम बनना। चुना के ऐसा अजीम आलिम हमारे सामने आए कि सद्दाम अपने सारे मजालिम के बावजूद शहीद सदर से अपने हक में एक जुमला और एक फतवा ना ले सका। ये ताकत कहां से आई, रोजे से। इनकलाब ईरान के फौरन बाद थ्रेट आया वेस्ट से, इमाम खुमैनी से कहा गया तुम क्या समझ के हमारे अगेंस्ट खड़े हो। शाह ईरान ने एक जुल्म ये भी किया, ईरान एक एग्रीकल्चर का मुल्क था, वहां की एग्रीकल्चर को तबाह कर दिया, रोटियां तक बाहर से आती थी, कहा कि राशन हम देते हैं बंद कर देंगे भूखों मरोगे। इमाम खुमैनी ने खुतबा दिया वेस्टर्न फोर्सेस से, कहा कि रोटी बंद करने और खाने की धमकी हमें ना देना, हम मुसलमान हैं, हमारे यहां वैसे ही रमजान की शक्ल में हमको एक ट्रेनिंग दी गई। अगले दिन से पूरी ईरान की कौम ने रोजे रखना शुरू किए, 17 डेज रमजान नहीं है, रोजे रख के बता दिया खाना बंद करोगे पानी बंद करोगे हमारे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं। यह रमजान का मैसेज है, रमजान के बाद इतनी ताकत आप लेके जाइए कि जहां जिस कम्युनिटी में बैठे वहां पे आप हक का पैगाम पहुंचाए। अब मिक्स गैदरिंग में नहीं जाइए, अब बर्थडे की ऐसी पार्टीज में नहीं जाइए चाहे आपका बिजनेस का नुकसान क्यों ना हो, अब म्यूजिक के फंक्शन अटेंड ना करें, अब नामहरम से हाथ ना मिलाएं चाहे कितनी ही बड़ी बिजनेस ट्रांजेक्शन आपकी फेल हो जाए। वरना समझिए कि रमजान, मौला का लफ्ज है, मैं आपके लिए नहीं कह रहा जर्नल, मौला फरमाते बहुत से ऐसे रुतबा साइम, बहुत से रोजा रखने वाले,
उन्हें रोजे से सिर्फ भूख और प्यास मिलती है और अल्लाह की कोई बरकत और कोई नेमत नहीं मिलती। लेकिन सही मोमिन बनने के लिए हर जगह बोलना भी जरूरी नहीं, यह भी गलत है। हर जगह अमर बिलमारूफ भी नहीं होता, हर जगह खामोशी भी नहीं। यहां पर रुक के मैं एक बात बहुत अहम आपसे कह दूं, और वो ये कि मैंने शबे कदर से एक रात पहले की मजलिस में कहा था कि लोगों को माफ करना सीखिए, और एक ऐसी बात कही थी कि क्या मैं दुनिया का पहला इंसान हूं जो ये बात कह के गया। हर एक जानता फॉरगिवनेस इस्लाम में कितनी है, मैंने कोई नई बात तो नहीं कही थी ना, आप में से हर एक जानता। मगर याद रखिए, नहजुल बलागा में मेरे मौला के दो जुमले सुनिए, दुआए मकारिम वल अखलाक का एक जुमला सुनिए, एक छोटी सी स्टोरी सुनिए, बात आज इनकंप्लीट रहेगी, कल कंप्लीट कर दूंगा। नहजुल बलागा का एक के दो जुमले, नहजुल बलागा में लेटर नंबर 31, इमाम अली अपने बेटे इमाम हसन को एक एडवाइस कर रहे हैं, एडवाइस रिटर्न में है, उसमें थे वो बीच में ये जुमला आया कि बेटा लोगों को माफ करो, गलती हो जाए, मिस्टेक हो जाए, भूल हो जाए, निगलेक्ट करो, इग्नोर करो, तुम्हें भी अल्लाह से रहमत चाहिए। ये सब वही बातें जो मैंने कही। आखिर में एक जुमला, इया का वह अंतज आफी गैरे महल नहीं वह अंतफ अलहू गैरे गैर मुस्तहक, मगर खबरदार हर एक को माफ ना करना। कुछ ऐसे, अब ये ट्रांसलेशन मेरा, कुछ ऐसे कमीने या लोग होते उन्हें माफ करो तो वो और ज्यादा सर पे चढ़ते हैं, वो समझते हैं आप कमजोर, उनसे दब गए। इया का अंतज आ गैरा महल, ये माफी हर जगह नहीं होनी चाहिए। वह अंतफ अलो गैरा मुस्तहिक, कुछ लोग डिजर्व नहीं करते हैं, नॉन डिजर्विंग, उनके साथ माफी ना करना। दुआए मकारिम अल अखलाक, वो अली इब्ने अबी तालिब का खुतबा है, अली इब्ने हुसैन की दुआ है, वो भी अली है, ये भी अली है, सही भाई कामिला की दुआए मकारिम अल अखलाक। एक जुमला आप कहते हैं, वह हिलन बेहिलियत सालेहीन व अलबिसनी जीनत अल मुत्तकीन, आए खुदा मुझे सालेहीन का लिबास पहना, मुत्तकियों का जेवर पहना। फिर इसके बाद 19 चीजें इमाम ने बताई, उनमें से पॉइंट नंबर 15 व तर्क की ताइर वल इफ़ज़ाल इला गैर मुस्तहिक, आए खुदा ऐसा ना हो कि नॉन डिजर्विंग को मैं एहसान करूं और उसको माफ करूं, कुछ लोग डिजर्व नहीं करते उनको माफ किया जाए। एक ऐसा आदमी है कि आप उसको माफ करेंगे, वो समझेगा मैं बड़ा ताकतवर, वो आपके बाद 10 और आदमियों को नुकसान पहुंचाएगा, उसे कोई जरूरत नहीं माफ करने की। एक ऐसा आदमी है जिसने इतना बड़ा नुकसान पहुंचा दिया, उसे कोई जरूरत नहीं है माफ करने की। हर चीज का एक मौका और महल। नहजुल बलागा का खुतबा नंबर 209, अजीब खुतबा। दो भाई हैं, सगे भाई, अला और आसिम, दोनों के बाप का नाम है ज़ियाद हारिसी, भाई है ना। अला ने बहुत अच्छा मकान बनाया, मौला उसको कंडेम करने पहुंच गए, इतना पैलेस बनाने की क्या जरूरत है। हां, अगर इसमें लोगों की दावत करो, मेहमान रखो तो बहुत अच्छी चीज। और पता चला उसका दूसरा भाई ज़ियाद, वो इतना पॉयस बना कि उसने घर छोड़ दिया, दरख के नीचे जिंदगी गुजार रहा और सिर्फ एक चादर पहन के बैठा। मौला गए और कहा कि आए दुश्मन, आए अपनी जान के दुश्मन, शैतान ने तुझे बहका दिया, ये क्या कर रहा, तेरे घर का और बीवी बच्चों का खाकर। कहा मौला मैं वो कर रहा हूं जो आप कर रहे हैं। कहा अली की बात अलग है, तुम्हारी बात अलग है, हर चीज में अली को कॉपी न करना। मैं इमाम हूं, मेरी ड्यूटी कुछ और है, तुम्हारी ड्यूटी कुछ और। एक ने अच्छा घर बनाया तो उसे कंडम किया, और एक ने घर छोड़ किया जंगल में रह रहा है तो उसे भी कंडम किया इमाम ने, और दोनों एक ही खुतबे में है, खुतबा नंबर 209। अब एक साहब कंफ्यूज होकर कहेंगे मौलाना फिर इस्लाम है क्या, घर बना तो आपको एतराज है, घर छोड़ दे तो आपको एतराज, माफ ना करें तो आपको एतराज है, माफ करें तो आपको एतराज।
हाँ यहां पे जरूरत पड़ती है मर्जे की। हदीसें हर किस्म की होती हैं, कौन सी हदीस सही है कौन सी गलत है ये मर्जे बताएगी। दोनों सही हदीसें हैं, कहां पे माफ करने का मौका है और कहां पे माफ न करने का मौका है ये मर्जे बताएगा। एक बात याद रखिए, जहां माफ करने का मौका है वहां भी एक बात जहन में रखिए, हम माफ कर देंगे लेकिन अल्लाह उससे बदला जरूर लेगा। अल्लाह का एक मसल, किसी ने हमारी गीबत की हमने उसको माफ कर दिया ठीक, किसी ने हमारा पैसा खा लिया हमने कहा चले, हम उसको कुछ पलट के नहीं कहते लेकिन जो पैसा उसने खाया वो उसे वापस करना। अल्लाह का एक सिस्टम है, अल्लाह का सिस्टम लोग नहीं समझते तो बहुत सी बातें समझ में नहीं आती। एक छोटा सा वाकया सुनिए, इसका रिजल्ट मैं कल निकालूंगा, आज टाइम नहीं रहा। हजरत मूसा कोहेतूर पे जा रहे, बड़ी इंटरेस्टिंग रिवायत, ये यूनिवर्स का सिस्टम समझिए। कल हमारी तकरीर इंशाल्लाह मर्जियत के हवाले से फुल फ्लेज नहीं, लेकिन जहां तक आज बात पहुंची, हजरत मूसा कोहेतूर पे जा रहे, बहुत लंबा सफर है और डेजर्ट, पूरा डेजर्ट, बीच में एक जगह एक ओसियस नखलिस्तान आ गया जो डेजर्ट में कहीं कहीं पानी का स्प्रिंग या चश्मा होता है, दो तीन खजूर के दरख्त होते हैं, लेकिन यहां पे लोगों का आना जाना बहुत होता है। हजरत मूसा थोड़ा आराम करना चाहते हैं, रेस्ट। देखा अगर मैं पानी के करीब आराम करूंगा तो हर आदमी जो यहां से गुजरता रुकेगा, मुझे डिस्टर्ब करेंगे। करीब में एक छोटी सी पहाड़ी थी, हिल, उसमें जाके हजरत मूसा दरख के नीचे लेट गए आराम के लिए। हजरत मूसा ने देखा कि एक मुसाफिर घोड़े सवार वहां से गुजर रहा। ये सिस्टम समझिए उन लोगों के लिए जो किसी का हक मार के समझते हैं कि वो बच गए और कोई उनको पकड़ने वाला नहीं। सिस्टम समझिए, एक घोड़े सवार बहुत दूर से आ रहा, बहुत दूर जा रहा, खुद भी थक गया घोड़ा भी थक गया। उसे पानी नजर आया, दरख्त नजर आए, ग्रीनरी नजर आई, ठहर गए। जल्दी से उसने हाथ मुंह धोए, घोड़े को पानी पिलाया, कुछ देर के लिए लेट गया 15 मिनट, उसके बाद उठा, घोड़े पे बैठा और चला गया। थोड़ी देर के बाद एक वो जो भेड़ बकरियां कैटल्स का केयर टेकर होता है, उर्दू में चरवाहा कहते हैं, अंग्रेजी में शेफर्ड कहते हैं, गुजराती में भी कुछ कहते तो होंगे, वो एक ऐसा ही चरवाहा अपनी भेड़ बकरियों को लेके वहां से गुजरा, वो भी वहां रुक गए। जानवर पानी पी रहे हैं, थोड़ी सी घास खा रहे हैं, कुछ उसने आराम किया। और फिर वो जब चलने लगा तो उस चरवाहे की निगाह पड़ी, उसने देखा कि वहां पे एक पाउच, एक पर्स, बड़ा सा पर्स वो पड़ा। उसने उसको खोला, अंदर से गोल्ड के क्वाइन से भरा हुआ वो पर्स था, वो पाउच, वो थैली। जल्दी से उसने बंद की, अपने लिबास में छुपाई और जानवर लेके भागा। हजरत मूसा पहाड़ से उतर के उसको रोकना चाहते हैं, क्योंकि पहचान लिया कि वो जो पहले घोड़े वाला आया था मुसाफिर, ये उसकी कमर में बंधी हुई थी, ये उसकी थैली गिर गई, ये पैसे उसके हैं। लेकिन वो चरवाहा तो जैसे ही उसको गोल्ड क्वाइन से भरी हुई वो पाउच या पर्स मिला, वो तो बिजली की तेजी से भाग गए। हजरत मूसा वापस बाहर पे आ गए, देखा थोड़ी देर बाद एक बहुत ही बूढ़ा 90-100 इतना बूढ़ा आदमी वहां से गुजरा, बहुत ही कमजोर, कमर झुकी हुई है, दाढ़ी सार सारे बाल सफेद, पेशानी पे सिजदे का निशान भी है, थका हुआ बहुत, पैदल चल रहा। वहां आके बैठ गए, थोड़ा पानी पिया। इतने नजर थे मूसा ने देखा वो जो सबसे पहले मुसाफिर घोड़े वाला आया वो वापस आ रहा, बहुत परेशान नजर आ रहा। जहां पे वो लेटा था वहां पे कुछ ढूंढ रहा, हजरत मूसा समझ गई अपना पर्स ढूंढ रहा। फिर ये देखा कि मैं उस बूढ़े से कोई बात कर रहा और बड़े गुस्से के आलम में, ऐसा लगा कि जैसे वो बूढ़े पे ब्लेम डाल रहा और समझ रहा है बूढ़े चोरी की। अब हजरत मूसा पहाड़ से उतर के उसको समझाना चाहते, डिस्टेंस है ना, आने में टाइम लगे। इतने में देखा
बुरा नहीं नहीं कर रहा है और वो मुसाफिर घोड़े वाला गुस्से में आ रहा, तलवार निकाली उसने, गर्दन काटी उस मुसाफिर की और वापस चला गया। हजरत मूसा ने तीनों सीन अलग अलग देखे, चोरी एक ने की, सजा दूसरे बेचारे को मिली जो बेचारा बेकसूर था। कभी हम कहते खुदा बंदा हमने तो कोई गलती नहीं की, हमारे यहां बीमारी क्यों आ गई, कभी ये सही भी होता है, कभी ये जवाब ये वाकया, खुदा बंदा हमने तो हमेशा हलाल आराम का ख्याल रखा, बिजनेस में लॉस क्यों हुआ, कभी हमारी कंप्लेन सही है, अल्लाह हमारा इम्तिहान ले रहा है, कल मुर्गी के अंडे वाली रिवायत, और कभी आज वाला जवाब। हजरत मूसा ने हाथ जोड़े, खुदा बंदा ये मैंने अपनी आंखों से क्या देखा, ये तेरा सिस्टम जो मैंने देखा, जुल्म किया उससे चरवाहे या शेपर्ड ने, वो लेके भागा पर्स, मारा गया ये बेचारा बूढ़ा। खुदा की तरफ से आवाज आई कि मूसा तुमने खाली सामने के वाकयात देखे, इसके पीछे भी एक हिडन स्टोरी, वो तुम्हें मालूम हो जाए तो सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। ये जो तुम्हें 100 साल का बूढ़ा नजर आ रहा है जो मारा गया, ये जवानी में करीब के शहर में रहता था, और ये जो घोड़े वाला है ना, इसका बाप, इसका बाप और ये बूढ़ा दोनों दोस्त थे, और जवानी में एक मरतबा इस बूढ़े ने किसी वजह से अपने दोस्त को कत्ल करके उसकी डेड बॉडी छुपा दी थी, किसी को पता ही नहीं चला कि किसने उसको मारा। ये कातिल है इस घोड़े वाले के बाप का। और 4 दिन पहले जो कुरान की आयत पढ़ी, वो हर दौर की आयत, मन कुतला मज़लूमन फकत जालना ले वली ये सुल्ताना, जो आदमी मारा जाए उसके बेटे को हक है बदला लेने का। आज वाकया किसी और तरह बना, लेकिन आज 50 साल के बाद मैंने इस बेटे से कि तलवार के जरिए इसके बाप का इंतकाम बदला लिया। बजाहिर ये बूढ़ा आदमी बेकसूर नजर आ रहा, ठीक है, जिस वजह से उसको मारा गया, चोरी उसने नहीं की, मगर 50 साल पहले कत्ल किया था, उसकी पनिशमेंट तो मिलना थी ना, और कौन देगा पनिशमेंट, मरने वाले का बेटा। और ये भी सुन लो कि ये जो तुम्हें चरवाहा नजर आया 50 साल पहले, इसके बाप ने इस घोड़े वाले के बाप को, ये करीब के ही गांव के रहने वाले, गोल्डन क्वाइन से भरा हुआ एक पर्स कर्जे के तौर पे दिया था, कर्ज दिया था, फिर वो मर गया, बेटे को पता ही नहीं चला, और वो वाला पर्स बाप के मरने के बाद इस घोड़े वाले को मिला, उसको भी नहीं मालूम था मेरे बाप ने कोई कर्जा, मगर कर्जा तो कर्जा है, वापिस तो कर नहीं। आज इस तरीके से मैंने कर्जा वापस करवा दिया, इस बेटे पर वाजिब था दूसरे आदमी का कर्जा देना, वैसे तो नहीं देता, कोई डॉक्यूमेंट नहीं, कोई प्रूफ नहीं, कोई विटनेस नहीं। तो आज जो तुमने 3 कैरेक्टर्स देखे, इन तीनों का आपस में 50 साल पुराना रिलेशन है, जो इनको खुद भी नहीं मालूम। बूढ़ा कातिल था, उसको सजा मिली मकतूल के बेटे से, चरवाहे के बाप ने इस घोड़े सवार के बाप को कर्जा दिया था जो वापिस मिलना चाहिए था, वापिस नहीं मिला, आज इस तरह से मैंने कर्जा वापिस करवाया। तुम तो खाली ये देखते हो फला आदमी बीमार हो गए, तुम तो खाली ये देखते हो कि फला के बिजनेस को लॉस हो गए, तुम तो खाली ये देखते हो कि फला के जॉब छूट गए। हो सकता है इसके पीछे अल्लाह उनका इम्तिहान ले रहा हो, हमें और आपको हक नहीं है कोई कॉमेंट पास करने का, लेकिन यह भी हो सकता कि इनके पीछे कोई गलती हो। आज कहे खुदा बंदा हमारा कसूर नहीं है, खुदा कहेगा आज तुम्हारी गलती नहीं है, 30 साल पहले तुमने गलती की थी, उसकी आज तुमको सजा मिल रही। जो $1 और 1 दिरहम और दीनार किसी का लेके बैठ जाता, अगर मजलूम बेचारा अपना हक ना ले सके, तो अल्लाह तो है ना इस कायनात में, कयामत से पहले इस दुनिया में भी अल्लाह इस तरह से हिसाब किताब लेता। और आखिरी बात यह याद रखिए, यही पे इस्लाम बहुत स्ट्रिक्ट, किसी पे इन गुड फेथ भरोसा ना करना। इमाम की हदीस है कि 4 आदमियों की दुआ अल्लाह कबूल नहीं करता, उनमें से एक वो भी जिसने इन गुड फेथ किसी को पैसा दिया, या एज ए लोन या एज ए इन्वेस्टमेंट, कोई लिखत पढ़त नहीं की, कोई डॉक्यूमेंट नहीं रखा, और वो पैसा खा गया, उसको सजा मिलेगी। लेकिन जब ये कहेगा खुदा बंदा मेरा पैसा दिलवा दो, खुदा कहेगा तुमने लिखा क्यों नहीं,
भाई को सगे भाई को दो, बाप को पैसे दो तब भी लिखवा लो अगर ये बिजनेस की नियत से दे रहे। बहुत लंबी तकरीर हो गई है, बस ये एक आखिरी जुमला कह दूं आज का। कुरान की सबसे छोटी आयत कौन सी है? बाद उलमा ने कहा जो एक लेटर वाली आयतें नून या साद या काफ, और बाद ने कहा नहीं ये तो एक लेटर है। सूरह रहमान की आयत मुदहम्मतान, तो ये सबसे शॉर्ट आयत, वो मेरा टॉपिक नहीं। कुरान की सबसे लंबी आयत कौन सी है? एक आयत पूरी कंटिन्यू, सूरह बकरा की आयत नंबर 282, सबसे लंबी आयत, कंटिन्यूअस, कोई गैप नहीं है। वो जो एक सर्किल या गोल निशान बनता पूरे एक पेज के बाद, कुरान की सबसे लॉन्गेस्ट आयत, आयतुल कुर्सी नहीं है, आयत नंबर 282। इस आयत का सब्जेक्ट क्या है? तौहीद होगा। तौहीद सबसे अहम सब्जेक्ट है इस आयत में। तौहीद नहीं, रिसालत डिस्कस की है? नहीं। इमामत डिस्कस की है? नहीं। कयामत डिस्कस की है? नहीं। चाहे नमाज रोजे की बात हो? नहीं। तकवा परहेजगारी की बात हो? नहीं। सबसे लंगेस्ट आयत यह है कि एक दूसरे को पैसा दो पर लिखा पढ़ा जरूर करो, डॉक्यूमेंट जरूर रखो। पूरी आयत पढ़ लीजिएगा, यानी कुरान की निगाह में मामिलात में लिखना पढ़ना इतना अहम है कि तौहीद को इतनी लंबी आयत कुरान ने नहीं दी, रिसालत को इतनी लंबी आयत कुरान ने नहीं दी, कयामत को इतनी लंबी आयत कुरान ने नहीं दी, नमाज रोजे को इतनी लंबी आयत कुरान ने नहीं दी, जितना कर्जा लेने देने और इन्वेस्टमेंट को दी, ताकि बात के झगड़े ना हो। और यही वजह, ये इतना बड़ा मसला कि दरबार इब्ने ज़ियाद में मुफीन इब्ने अकीम, ये बात जरा इनकम्प्लीट रह गई है, मैंने जहां बात छोड़ दी, टाइम बहुत ज्यादा हो गया था, ओनली 2 nights बाकी, सब्जेक्ट को कंप्लीट करना है। अब मैं बहुत अहम हिस्से पे आ गया हूं, माह रमजान की आखिरी स्पीचेस में। कल जो एक वाकया इनकम्प्लीट रह गया, वाकया तो कंप्लीट हुआ था, मैसेज इनकम्प्लीट रह गया, मीरास का, बीवी ने बेटे का हक ले लिया, इसके इससे रिलेटेड बहुत अहम फिक्री मसले, वो इंशाल्लाह वो शॉर्ट शॉर्ट इन दो स्पीचेस में से किसी एक में आएंगे। लेकिन अभी इतनी सी बात, कर्जा इन्वेस्टमेंट के लिए किसी को पैसा देना या उसके प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए लोन देना, कुरान की लॉन्गेस्ट आयत, और अल्लाह के सिस्टम में मजलूम हमेशा मजलूम नहीं रहेगा, उसको हक मिलेगा। लेकिन ये इतना अहम मसला, मेरी समझ में नहीं आता कि साहिबान ईमान एक दूसरे का माल क्या समझ के खा जाते हैं। दरबार इब्ने ज़ियाद में जब मुस्लिम इब्ने अकील गिरफ्तार करके लाए गए थे, और इब्ने ज़ियाद ने कहा था मुस्लिम तुम्हारी आखिरी कोई वसीयत है? तो कहा दो वसीयतें, पहला किसी आदमी को भिजवा दो मक्के की जानिब आका हुसैन से, कह दे आका कूफे ना आइएगा, और दूसरा यह कि मेरे ऊपर कर्जा बाकी है, जब मैं मारा जाऊं तो जो मेरा सामान है तलवार वगैरह ये बेचकर मेरे कर्जे को अदा किया जाए। मुस्लिम तुम राहे खुदा के शहीद हो, मुस्लिम तुम करबला के सबसे पहले शहीद हो, मुस्लिम करबला तो उस जगह का नाम है कि हम जैसे गुनाहगारों के गुनाह वहां जाके माफ हो जाते, तुम्हें आखिरी वक्त में भी कर्जे की इतनी फिक्र है कि अल्लाह की बारगाह में जाऊं तो मेरी गर्दन में कोई कर्जा ना हो, और कोई नजर ना आया तो हमारे साथ से कहा कि सारे साहब मेरी ये ख्वाहिश तू पूरी करना। अल्लाह अल्लाह, मरते दम तक भी मुस्लिम को कितना ख्याल था गर्दन पे एक दिरहम किसी का ना रहे, और यहां मोमिन मोमिन का हाथ मार के बैठ गए, यहां आजादारे हुसैन आजादारे हुसैन का पैसा खा के बैठ गए, यहां करबला का जाहिर दूसरे जाहिर को नुकसान पहुंचा के बैठ गए। अरे मुस्लिम वो है जिनको देख के हम कहते हैं फया लैतनी कुंतो माकुम, अरे काश करबला वालों हम भी तुम्हारे साथ होते और ये कुर्बानी देते। तो इस तरह से दीन पे अमल करना पड़ता अगर करबला में होते, कि शहादत अपनी जगह हुकूक उन्नास अपनी जगह। अलबत्ता जब मुस्लिम ये बात कर रहे थे
तो बड़ी शान के साथ इब्ने ज़ियाद के सामने खड़े थे, जख्मी थे, होठों में से खून जारी हो रहा था, कैदी बना के लाए गए थे, लेकिन थे तो हैदर कर्रार के दामाद, सीना तान के खड़े हुए। इब्ने ज़ियाद जैसे जालिम की आंखों में आंखें डाल के बात कर रहे। बस आज़ादारों मदीने चली। करबला के वाकये के बाद एक मरतबा एक मुसलमान आका सज्जाद के पास आया और कहा, आका सज्जाद, मैं उस दिन भी इब्ने ज़ियाद के दरबार में था जिस दिन आपका चचा मुस्लिम गिरफ्तार करके लाया गया था, और उस दिन भी इब्ने ज़ियाद के दरबार में था जिस दिन आप कैदी बना के लाए गए थे। मौला, आपका चचा आया, बहुत जख्मी आया, तीरों तलवार से जख्मी है, पत्थरों और आग से जख्मी है, लेकिन इसी तरह आया जैसे हाशमी शेर को आना चाहिए, सीना तान के आए, कमर सीधी है, चेहरा उठा हुआ है। इब्ने ज़ियाद की आंखों में आंखें डाल के बात कर रहे। लेकिन मौला, जब आप आए थे तो आप तो बड़ी अजीब हालत में आए थे, आपका चेहरा झुका था, निगाहें जमीन पे लगी थी, कमर झुकी हुई थी, मौला, सीना सुखड़ा हुआ था। मैंने माना आपका चचा बहुत बहादुर था, लेकिन आप तो इमाम जमाना है, आप तो मुस्लिम से ज्यादा बहादुर, आप इस तरह क्यों आए? हाय आका सज्जाद, एक मरतबा बाबा वो बुलंद रोने लगे, रोते रोते कहा कि ऐ शख्स, तूने ये तो देख लिया, मेरा चचा सीना तान के आया, कमर सीधी करके आया, मगर ये ना देखा कि वो अकेला आया था। आए जब मैं दरबार में आया, मोहम्मद की नवासियां, अली और फातिमा की बेटियां, आए मेरी भुबिया ज़ैनब और कुलसुम बेमकना और चादर के मेरे साथ साथ। परवरदिगारा मेरे मज़लूम आका सज्जाद का वास्ता, साहिबान ईमान को दुनिया और आखिरत की हर परेशानी से महफूज फरमा, जो मजमा आज मौजूद है इनकी सारी दुआएं और हाजत कबूल फरमा, खुदा बंदा इनके खानदान के सारे मरहूमीन की मगफरत फरमा, इनके रिस्क हलाल में बरकतें अता फरमा, इनके बीमारों को शिफाए कामिल अता फरमा, ज़ुहूर इमाम ज़माना में ताजील फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम।